ये जी दूसरी गाड़ी भी टोचन होकर आ रही है सुबह सुबह। तो को साथ चेक करने जा रहा है। कहाँ जा रहा है? गाड़ी का इंजन खोलना है। आरामी अभी तो आई है, ये टोचन हो गया ये भाई, रस्सा डाला हुआ है। हाँ तो क्या करा पहले ओ माँ आगे करा मजा। ये हालत है इसके भी, इसके जो है ना पिस्टन चेक मार गया है, कनेक्टर राड टूट गई है। डीजल चोर अरे आयो कौन डीजल टायर अंदर लगल अगर टैंकी में डीजल आया भी कौन लोडर को पीछे कर ले। फिर तो जी का हुआ आपस में खड़ा, ये भी नाराज हो गया क्या? अभी खींच लो इधर। चलो उतार दे उतार दे। ये तो सही पे काम करो ना, तो को ये खोलेंगे तो जाओ जाओ क्या रेस्ट छोड़े चाबी कर।
उन्हें चाबी जोड़ा चाबी बोलिया दे दे बॉल हेड मेरे पैर सही आ रहे हां लावांगे सही आ हां हेड सही बने बस हो लगे रहने पे पता लगा के सही वाले हेड लगा आराम कर रहा है थोड़ी उठा चली मार पूरा आ रहा है हेड बदली था हमारा और खराब हुआ है ढक्कन किया वो है ढक्कन सही है सिलाई रहने देना उसमें एक सिलाई कम है ना कम है हाँ वो सिलाई उसका सुराग सही है सुराग सही है उसका बॉडी का बाड़ी का सुराग चेक कर सही है सिलाइयाँ पूरियाँ देखिए ये 4 ने 3 ने सही है पूरे चारों 14 की चाबी दे बाद में बदली कर लेंगे कबाब लेके सिलाइयाँ नट लगा था कि हेलो हाँ पकड़ लोहे की है गाड़ी को कम कर मैं इंजन जैसा गाड़ी ना ये नहीं तेरे चाबी दे बच्चा स्लिप मारे 12 की पकड़ कितने बिछा दे अच्छा दो हाँ बस उसको बोल लेने दे बस वो पट्टी खोल रहे हैं 2-4 आइटम रहेंगे लगी है कौन सी पट्टी चल ले ले हैं अबे ऊपर नीचे हो जाए फिर चलो उतरो नीचे नहीं पाने वाले नहीं है नहीं ये पाने नहीं है जानी चल बे जाने दे अल्लाह के सपोर्ट भाई क्या है चेक कर उसमें आइलैंड पे लगा हुआ है हाँ फिल्टर वाला ना ले वो ये पट्टी करना ओए क्या है गिलास खाने चक गिलास अरे वेट क्या चक्कर ये खड़े बोलने पड़ेंगे बताना मेरे चक्कर बैग मेरा बताओ बेल्ट क्या चक्कर है यार मुंह देख इसका 3 to 1 पिल्ले वाला मुंह है इसका पैकिंग लगा दी पैकिंग फटा हुआ है इसका
फंस रही है, चेन निकाल लेना, यहाँ फंस रही है। हाथ तो बचा जा, हाथ तो बचा जा मानो। काबू कर, काबू, हाँ ऐसे। लगा धक्का। यहाँ पे ज़बरदस्त सर्विस होगा भाई ये। यहाँ पे बाहर से साफ करने के लिए वैन ज़बरदस्त टंगा हुआ है। अभी इसको कपड़ा मारे बंदा सही करके लगी है वैन। कपड़ा, पानी, डीजल दे देखा दे। मंडी लड़ती लड़ा जाएगी। कैमरा के हाथ ना करी। हाजुर साईं, हाजुर ताबेदार। हमारे दुकान के पास है जो कि लीवर बड़ा ऊपर है। पास से हो जा ला। रोका ये चलन दे जाना है या पीछे आ जा, तेरे बाल आ रहे हैं। ये गाड़ी में चुका वो तो सारा घेरा हुआ पड़ा, तू देख रहा है। कोचिंग को लाते, कोचिंग को लाते। टांबी दे छोटी। बड़ी दे दी, छोटी दे, छोटी दे। लीवर कोई मेरे को लीवर का दे, इधर दियो, इसको पकड़।
पकड़े नो या नो पकड़ा दे हाँ चला लग गया वीडियो हाँ उठा तो सारा ना पहले मैंने सारे आगे जो पंपी ने अटक कर लिया ट्रेन दला में ये परेशान बैठा है हमारा साथ बड़ा ये इंजन नहीं फंस रहा इंजन बोले मैंने रात हूँ तुम्हारे से कावड़ करके बैठा है थोड़ा सा धक्का देंगे ना उस साइड ये ढीली करते थोड़ी सी ढीली कर हाँ ये अभी देख सारी 8 रुपये बची है थोड़ा सा साइड जाएगा सारी वीडियो खराब हो गई थोड़ा सा उठाओ साइड हो गया सीधा जानी हो गया वीआईपी बैठ गया सामने इंजन बिठा दिया है ये इंजन बिठा दिया सामने कामयाब हो गए हम बैटरी ने जवाब दे दिया आपकी 15 बैठ जाती है फोटो वीडियो ठाई ना पाण चेन को प्यारी स्टार्ट थी इंजन वक्त खाई दो हाँ ना और लाइट बत्ती बारे कौन घुमाए रात